अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत से ठीक ठाक हो? खुश तबीयत सेट है? काफ़ी अरसे के बाद सीज़न इंशाल्लाह स्टार्ट होने वाला है। तो अभी भी मैंने चकोरों को धूप देने स्टार्ट कर दिए और ये एक पहला क्रास और इसके साथ ये 2 पेवर मादी है। ठीक है, ये तकरीबन 7 महीने और ये ख़ुद 14 महीने के, ये 2 साल मादी है। आज इनको ठंड धूप दिए, कल इंशाल्लाह इनको फिर खा के दूँगा।